メールとぬるめアッカブハットパッツラガタヘメラナムマヨヘアドメティースジャパニーズルーリーワーキャスカウンギ30 necessary must know Japanese phrases ठीक है अगर आप जापानी लोगों के साथ बात करना चाहते हैं या जापानी दोस्त बनाना चाहते हैं या जापान में बिजनेस के लिए या घूमने के लिए आना चाहते हैं तो 30 वाक्य तो सीखना पड़ेगा ठीक है तो शुरू करें Number 1 シュブプラバハト Good morningおはようございます。おはようございます。おはようございます。ございます。ラガネーセ、ポライトカルテヘン。あがる、どうしとせ、ガジュアリー。グリーティングカルナチェヘテヘンと、ございます。はたかる、おはよう。おはよう。おはよう。エセボールサクテヘン。ティケ ?NEXT, number two.Hello, good afternoon. ナマステ。こんにちは。こんにちは。こんにちは。ギャラバジェセ。やバラバジェセパンチチェバジェタクイステマルカルサクテヘンイセペヘレシュブプラバーッドおはようございますイステマルカルテヘンウスケバーッドギャラバジェセこんにちはイステマルカルサクテヘンイスメキャジュアルフォームやポライトフォームなヒヘンキシコビーこんにちはイステマルカルサクテヘンチケ Number 3こんばんはこんばんはこんばんはビーキャジュアルオールフォーマルかアラグタなヒヘキシコビーイステマルカルサクテヘンこんばんはティケナ Number 4 Good night and シュブラートリーおやすみなさいおやすみなさいイエソネセペヘレビーボルテヘンやとラトコグッバイボルネケレビーイステマルカルテヘンアガルラトコ9バジェ10バジェタクドストセミルテヘンオールスケバッグッバイボルテヘンたび、おやすみなさい、けいさくてへん。good night。なさい、ポライトからねけりらがてへん。いすこはたかるかじょうり、おやすみ、ぴーぽーさくてへん。おやすみ、おやすみなさい。おやすみ。ちけ ?No.5。ピルミレンゲ。さよならー。さよならー。やっとまたね、ぴーぽーさくてへん。またねー。またね、らがえんげとティースなひ。31 phrases ho jayega to hata dete hain sayonara theek hai number 6 dhanyawad thank you arigatou gozaimasu arigatou gozaimasu gozaimasu polite karne ke liye lagate hain isko hata kar arigatou arigatou aise casually bol sakte hain arigatou gozaimasu arigatou aise karke theek hai na number 7 aapka naam kya hai お名前はお名前はをポライトカルネケリシャブドンセペヘレラガテヘンオル名前かもつらぶナムはサブジェクトケバードメラガテヘンイスカプーラーセンテンスお名前は何ですかはぁ何ですかかもつらぶキャヘレキンキャヘコハタカルお名前はアプカナムアイセチョータカルケボルサクテヘンとアプये छोटा वाला याद कर सकते हैं ठीक है お名前は Number 8 私の名前はです私の名前はですメラナヘアガログプチェンゲお名前はと歌で DJ 私の名前はですやと私の名前はメラナムイスコハタカルですシルフです。あいせびボールさくてへん。ちけブラワッキャボーリンゲート。あなたの名前は何ですか私の名前はマヨです。あがるちょうたかるけボーリンゲート。お名前はマヨです。ちけな ?No.9 メインディアンフン。私はインド人です。あがるアップジャパンメンアテヘントログプチェンゲーキアップカハンセイホー。アップカハンセイコージャパニーメンご出身はあいせプチてへん。と、うったるで DJ、私はインド人です。私はインド人です。ティケ !Number 10! あっきうむるきやへ。おいくつですかおいくつですかいえ、ポライトフォームへ。ノーマルキャジュアルフォームぴへ。うむるぷちな、とらさ、バッドミーズぴほうさくたへ。まなじゃさくたへ。いすりえ、ディハンセプチェ。
Or, おいくつですか? Ia wakyab hoti polite tamiz se puchne ka tarika hai. 何歳ですか? Ia bhi aapki umr kya hai? Aisa sawal hai, lekin ia formal polite nahi hai, normal casual hai. Isliye, おいくつですか? Ia wakya zarur yaad kijiye. Nahin to dusron ko gussa aa sakta hai na? Haan. おいくつですか? Theek hai? Number 11. Nice to meet you.はじめまして。はじめまして。Number 12. Please treat me well. はん。いえ、あがイングリッシュめんボーレンゲと thoda sa ajeeb hai. Lekin Japani mein bahut istemal karte hain. よろしくお願いします。よろしくお願いします。どう udaran de dungi? Pehla, jab log pehli baar milte hain, tab はじめまして。よろしくお願いします。aise do waakya bolte hain. Iska matlab hai,मुझे आपसे मिलकर बहुत खुशी हुई और एक दूसरे की मदद करते रहेंगे ऐसा मतलब है इसलिए हजमेमास्ते योरोशिको ओनेगाईशिमास ये दो वाक्य साथ में इस्तेमाल करते हैं दूसरा उदाहरण मैं दोस्त को या बॉस या जूनियर को कुछ काम दे रही हूँ तब मैं कहूँगी योरोशिको ओनेगाईशिमास इसका मतलब है इसी काम को ठीक से कीजिए संभालिए ऐसे कुछ काम करवाते समय भी よろしくお願いします बोलते हैं Number 13 すみません Excuse me or I'm sorry こう जापानी में すみません कहते हैं すみません Excuse me के लिए जब आप रेस्टोरेंट में बैठे हैं और कुछ ऑर्डर करना चाहते हैं तब वेटर को बुलाने के लिए すみません ऐसे कह सकते हैं या तो जब आप ट्रेन में हैंऔर उतरना चाहते हैं लेकिन आपके सामने कुछ लोग हैं तो लोगों का ऐसे ऐसे करके बाहर जाना है तब कह सकते हैं すみません ऐसे लोगों को दबाने के लिए भी सच में दबाते नहीं है लेकिन ऐसे すみません बोल के जा सकते हैं या माफ कीजिए बोलने के लिए すみません भी इस्तेमाल कर सकते हैं すみません बहुत ही उपयोगी शब्द है अगर आपすみません、すみません ऐसे बोलते हुए लोगों के साथ कम्युनिकेशन करते हैं तो लोगों को बुरा नहीं लगेगा जापानीज आपकी मातृभाषा नहीं है बोलने के तरीके से कुछ लोगों को बदतमीज माना जा सकता है ऐसा तो हो सकता है ना मैं हिंदी बोलती हूँ लेकिन हिंदी में तमीज से बात करने का तरीका इतना मतलब जानती नहीं इसलिए मुझे लगता है एक्स्ट्रा पोलाइट करने की कोशिश बहुत महत्वपूर्ण है अगर मातृभाषा नहीं है तो क्योंकि पोलाइट होने का तरीका तो मुझे भी पता नहीं है हिंदी में तो कम से कम कोशिश करते हैं तो लोग समझेंगे ना हाँ तो すみません बहुत अच्छा शब्द है आप ज्यादा इस्तेमाल करना होशियार होगा ठीक है नंबर 14 How are you? आप कैसे हैं कैसी हैं お元気ですかお元気ですかお元気ですかはい元気ですNumber 15. मैं ऑर्डर करना चाहती हूँ. 注文お願いします。अगर आप रेस्टोरेंट में जाते हैं और कुछ ऑर्डर करना चाहते हैं, तब कह सकते हैं 注文お願いします。注文का मतलब ऑर्डर है और お願いします का मतलब प्लीज अगर आपको कुछ भी चीज चाहिए तो आप कह सकते हैं お願いします。तो लोग समझ जाएंगे. ठीक है? 注文お願いします。या तो अगर पानी चाहिए तो ओमीज ओनेगाइशिमास ओमीज का मतलब पानी है पानी प्लीज नंबर 16 हाँ जी हाँ का मतलब हाय हाय जापानी में हाय हाय यस यस ऐसे बोलते हैं हाय नंबर 17 नहीं ईए जापानी लोग जब नहीं बोलते हैं तब गले को ना ऐसे करते हैं ठीक है ये और कैजुअली नहीं बोलने के लिए ऐसे भी कह सकते हैं नंबर 18 ये लीजिए या आप पहले जाइए ऐसे कहने के लिए दोजो ये भी बहुत उपयोगी चीज है बहुत छोटा है लेकिन तरह तरह के सिचुएशंस में इस्तेमाल कर सकते हैं दोजो अगर कुछ चीज को देते हैं लोगों को तब बोलते हैं दोजो ऐसे बोलते हैं या जब आप एलिवेटर में हैं और
किसी को पहले जाने देना चाहते हैं तब आप कह सकते हैं दादा दादा या अनुमति देने के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं मैं पूछूंगी मैं खाना खाना शुरू कर सकती हूँ तो दूसरे लोग कहेंगे ठीक है शुरू करें हाँ ऐसे कहने के लिए गोहान तबे हाजिमेते ई देसु का どうぞ ऐसे कह सकते हैं तो どうぞ बहुत इस्तेमाल कर सकते हैं उपयोगी शब्द है नंबर 19 ये कितने का है これいくらですかこれいくらですか ठीक है ना नंबर 20ये दीजिए これくださいこれくださいこれか मतलब ये दीजिए くださいか मतलब दीजिए please भी है दीजिए भी है これください ठीक है नंबर 21मैं समझ गया わかりましたわかりました और नंबर 22मैं समझी नहीं わかりませんわかりませんअगर आप जापान में आते हैं तो महसूस होगा कि अरे जापानीज लोगों को इंग्लिश नहीं आती है हाँ ये सच है ज्यादातर जापानीज लोगों को इंग्लिश नहीं आती है इसलिए आप कम्युनिकेशन में कुछ दिक्कत हो सकती है तो आप क्लियरली बता दीजिए कि मुझे समझ में आया है कि नहीं साफ साफ बताएंगे तो लोग समझाने की कोशिश करेंगे ना तो वकारिमास्ता मैं समझ गई वकारिमासेन मैं समझी नहीं ये दोनों शब्द उपयोगी हो सकती है आपके लिए तो याद कीजिए ठीक है नंबर 23 स्टेशन कहाँ है स्टेशन कहाँ है एकीवा दोको देस्का एकीवा दोको देस्का जापान में विशेष रूप से टोक्यो और ओसाका या क्योटो में बहुत स्टेशन है ट्रेन्स बहुत है अगर आप जापान में आएंगे तो पक्का स्टेशन ट्रेन्स इस्तेमाल करेंगे बहुत इस्तेमाल करेंगे स्टेशन ठीक से ढूंढना मुश्किल होगा तो आप पूछ सकते हैं एकीवा दोको देस्का जैसे अगर टोक्यो स्टेशन जाना चाहते हैं तो टोक्यो एकीवा दोको देस्का टोक्यो एकीवा दोको देस्का अगर आप शिंजुकु स्टेशन जाना चाहते हैं तो शिंजुकु एकीवा दोको देस्का या अगर आप मैकडोनल्ड्स की जगह जाना चाहते हैं तो मैकडोनल्ड वा दोको देस्का ऐसे भी पूछ सकते हैं ठीक है ना नंबर 24 आपको इंग्लिश आती है एगो वो हनासेमास का एगो वो हनासेमास का अगर सामने बंदे को इंग्लिश आती है तो इंग्लिश में पूछ सकते हैं डू यू स्पीक इंग्लिश कैन यू स्पीक इंग्लिश लेकिन अगर सामने बंदे को इंग्लिश नहीं आती तो पूछने के बाद भी समझ में नहीं आएगा इसलिए जापानीज में पूछना अच्छा होगा एगो वा हनासेमास का इंग्लिश आती है ठीक है नंबर 25 ये खाना वेजी है क्या जापान में पक्का वेजिटेरियन खाना मिलना मुश्किल है ज्यादातर जापानीज खाना देखने में वेजी है लेकिन सच में वेजी नहीं है नॉन वेज है अंदर कुछ डाला हुआ है इसलिए देखने में ये वेज है नॉन वेज है ये पता नहीं चलता है तो आप पूछना है ये वेजी है क्या है ना これはベジタリアンでも食べられますかこれはベジタリアンでも食べられますか लंबा है ना इसका डायरेक्ट ट्रांसलेशन ये है कि क्या शाकाहारी लोग ये खाना खा सकता है ऐसे पूछते हैं लेकिन कोई और अच्छा सा वाक्य नहीं है इसलिए ऐसे पूछना पड़ेगा これはベジタリアンでも食べられますか क्या ये शाकाहारी लोग भी खा सकते हैं ठीक है नंबर 26 मैं वेजिटेरियन हूँ मैं शाकाहारी हूँ ऐसे बोलने के लिए वताशि वा वेजिटेरियन देस वताशि वा वेजिटेरियन देस ये बोलेंगे तो शायद लोगों को समझ में आएगा कि ये बंदा शाकाहारी खाना ढूंढ रहा है कम से कम इतना गेस कर सकते हैं ना अगर ये वाक्य बोल सकते तो ठीक है नंबर 27 खाने में मांस मत डालना प्लीज डोंट पुट मीट इन इट肉なしでお願いします肉なしでお願いします肉か मतलब मांस है अगर ये बोलेंगे तो हो सकता है रेस्टोरेंट लोग शाकाहारी खाना बनाएंगे लेकिन याद रखना कि मांस मत डालना इसका मतलब शाकाहारी खाना नहीं हो सकता है जैसे कि रामेन होता है ना रामेन के ऊपर यूजुअली मीट है तो इसको हटाएंगे तो बिना मीट वाला रामेन तो आएगा लेकिन सूप के अंदर भी
कुछ नॉन वेज एसेस एक्स्ट्रा भी हो सकता है। इसलिए बिना मीट वाला इसका मतलब शाकाहारी खाना नहीं हो सकता है। इसलिए आप पहले पूछिए कि ये शाकाहारी खाना है क्या? これはベジタリアンでも食べられますか？ऐसे पूछिए, ठीक है? Number 28. खाना शुरू करें. いただきます。いただきます。हम जापानी लोग खाना खाने से पहले हमेशा बोलते हैं いただきます。इसका मतलब है एक तो खाना शुरू करें, ऐसा मतलब है. दूसरा हम धन्यवाद करते हैं सामने खाने को. जो भी सब्जियां हो या चिकन हो सब जीते थे ना, और उन चीजों की जीवन को लेकर हम खाना खाते हैं, तो सामने खाने को धन्यवाद करना जरूरी है, इसलिए हम कहते हैं इतादाकिमास। आज के खाने के लिए धन्यवाद, उसी खाने की वजह से हम जिंदा हैं, ऐसे बोलते हैं, ठीक है। नंबर 29, ごちそうさまでした。आज के खाने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, ये खाने के बाद बोलते हैं, ごちそうさまでした। खाना से पहले いただきます, खाने के बाद ごちそうさまでした। इन दोनों शब्द का मतलब आज के खाने के लिए बहुत धन्यवाद, ठीक है। नंबर 30, ये फ्रेज मेरे लिए बहुत उपयोगी और जरूरत सेंटेंस है। अगर ये पूछ नहीं सकते तो मैं क्या करूं? वाईफाई है क्या? वाईफाई यार, वाईफाई जरूरी होती है, कम से कम मैं नहीं जी सकूंगी। तो पूछ सकते हैं, वाईफाई वा दोको देस का? वाईफाई वा अरिमास का? वाईफाई वा अरिमास का? अरिमास का मतलब है क्या, एग्जिस्ट है क्या? ये पूछेंगे तो शायद वहां के लोग बताएंगे कि पासवर्ड क्या है, आईडी क्या है, तो ये याद करना ठीक होगा। वाईफाई वा अरिमास का? वाईफाई वा अरिमास का? अगर फिर भी पासवर्ड नहीं बताते तो पासवर्ड ओनेगाई शिमास, गिव मी द पासवर्ड। हाँ तो ठीक है, बस चीज फ्रेजेस हुआ क्या, कैसा है? अगर आप शुरू से पक्का जापानी सीखना चाहते हैं तो मेरे वीडियोस देख सकते हैं। मैंने अभी तक 26 जापानीज लेसन के वीडियोस बनाए हैं। शुरू शुरू में जापानीज वर्णमाला या ग्रीटिंग्स वगैरह भी खाती हूँ। मैंने उन वीडियोस को प्लेलिस्ट में डाले हुए हैं। इसका प्लेलिस्ट नीचे डिस्क्रिप्शन में URL है, तो इसको क्लिक करके सारे जापानीज लेसन वीडियोस आप देख सकते हैं। और कुछ फ्री मुफ्त मटेरियल्स भी बनाए हैं, जैसे कि जापानीज वर्णमाला, इसको प्रैक्टिस करने के लिए पेपर्स भी बनाए हैं। ऐसे मटेरियल्स के URL नीचे डिस्क्रिप्शन में है, तो आप ऐसे चीजों भी इस्तेमाल करके ठीक से जापानी सीख सकते हैं, ठीक है। तो नीचे डिस्क्रिप्शन का वो प्लेलिस्ट है ना, जरूर चेक कीजिए, ठीक है। आज के लिए इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए, ठीक है। और सब्सक्राइब करते वक्त नोटिस भी ऑन कीजिए, ताकि आपको जल्दी से जल्दी मेरे नए वीडियोस के नोटिस आएंगे, ठीक है। मेरे वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे, मतलब बाय बाय, सायोनारा।